Hello student, welcome to the class 6th standard. Student, in the previous video we seen the topic to estimate the sum and difference. तो पीछे के टॉपिक में हमने देखा था sum and difference का हमने estimate किया था. Sum that means addition and difference that means subtraction. We are rounding off the given numbers. तो जो numbers दिए गए थे उनके हमने rounding off 10, rounding off 100 and rounding off 1000 निकाल के उनकी addition की थी. And we are finding the reasonable answer or appropriate answer. तो वो answer जो आता था वो approximately correct answer के near answer आता था. Okay. तो ये हमने पिछले वीडियो में देखा था. Now today our topic name is to estimate the product. तो पिछले वीडियो में हमने sum and difference देखा. That means addition and subtraction देखा. Now today we are estimating the product. What is meant by product? Okay, the product that means multiplication. Product that means multiplication. तो आज हम दो numbers लेने हैं उनके multiplication करने वाले. To finding the rounding of numbers also. तो हम जो number देने वाले उनके rounding off और nearest tens, nearest hundred, nearest thousand number find करके उनका multiplication करने वाले. Okay? So first example is given in your book. Okay? The first example is 19 into 78. तो आपके books में जो पहला example दिया गया है वो है 19 into 78 and we have to find the estimated answer or reasonable answer. तो हमें ये directly हमारे as it is multiplication नहीं करना है यहाँ पे, हमें यहाँ पे estimate करना है product. That means we have to finding firstly the rounding of numbers. Okay, the rounding of numbers find करना है. Okay, look here. How to find the rounding of numbers? Okay, the first number is here 19. तो पहला number क्या है यहाँ पे 19 and second number is 78. Okay, we have to find the rounding of 19 firstly. So, rounding of 19 कितना आएगा? Okay, rounding of 19 or nearest find करना है हमें. So, the 19 is a 2-digit number. तो वो 2-digit number है. तो हम यहाँ पे 2-digit के होने की वजह से वहाँ पे nearest tens ही find कर सकते हैं. We have to find the nearest tens because जो highest place है यहाँ पे जो highest place वो कौन सी है? Tens place. देखो यहाँ पे ones and tens. तो यहाँ पे tens highest है, यहाँ पे भी tens highest है, देखो ones and tens. So we have to find the nearest tens. तो हमें nearest tens ही find करना है. So nearest tens of 19, what is the nearest tens? Okay, 19 in between 10 and 20. तो 10 close में है या 20 close में? So obviously 20. Okay? तो bracket में हमें लिखना है. हमने क्या finding किया? हमने finding किया यहाँ पे rounding of 10. तो हमने यहाँ पे find किया rounding of 10. या फिर 10 लिख सकते हैं या फिर इस तरह से TEN लिख सकते हैं. Okay? तो rounding of 10. And rounding of 78. What is the rounding of 78? Nearest tens. तो उसके nearest tens कौन सा है? Okay? 70 है या 80? Okay? Correct. 80 is the nearest tens number. Okay? यहाँ पे भी हमने किया rounding. यहाँ पे O double F है. Rounding of 10. Okay, same, दोनों numbers को rounding of 10 and then do the multiplication. Okay, 20 and 80. तो इसके जगह हमें 19 के जगह लिखना है 20 और 78 के जगह लिखना है 80. Okay, what is the multiplication? Simply 8 to the 16. So 16 and this 2 0. Okay, 1600. तो इस तरह से हम जल्दी answer find कर सकते हैं. Okay, directly multiplication करने जाए तो उसको time लगता है. Okay, simply here we finding the nearest 10 number. 19 का 20, 78 का 80. Okay, the 20 and 80, 1600. Okay, so another example is given. Some mistake in that example. तो मैं वो mistake भी आपको यहाँ पे explain करता हूँ. Okay. हाँ, student, second number example. Look here. 63 multiplied by 182. Okay, the 63 multiplied by 182. We have to estimate this product. तो इस product को हमें estimate करके answer find करना है, nearest answer. जो correct answer है वही नहीं, उसके nearest answer हमें find करना है. Okay, how to? Firstly, we have to find the nearest number. Okay, the 63. तो 63 के 2-digit है. Okay, the ones place and tens place. That means we have to find the nearest or rounding of 10. तो इसमें हमें rounding of 10 find करना है. तो देखो यहाँ पे मैंने 63 का rounding of 10 कितना होगा? 10 में rounding of 10 63. Okay, simply 60 या 70. 60 is the nearest tens number. So write down 60. और हमने यहाँ पे क्या किया? Rounding
राउंडिंग ऑफ टेन. ओके राउंडिंग ऑफ टेन. ओके द सेम 182 को भी करते हैं हम. देखो यहाँ पे 182. ओके द राउंडिंग ऑफ टेन, व्हाट इज द राउंडिंग ऑफ टेन? राउंडिंग ऑफ 10 इज 180, बिकॉज 182 इज बिटवीन द 190 एंड 180. तो देखो यहाँ पे 182 किसके बीच में आता है, 190 एंड 180. सो विच वन इज द क्लोजेस्ट? ओके द 182 के क्लोज में आता है 180. ओके सो हमने यहाँ पे राइट किया 180 और हमने यहाँ पे क्या फाइंड किया, राउंडिंग ऑफ 10 ऑल्सो. ओके राउंडिंग ऑफ 10 एंड देन डू द प्रोडक्ट. ओके द एस्टिमेटेड प्रोडक्ट और रीजनेबल प्रोडक्ट. ओके 60 मल्टीप्लाई बाय 180. बट ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो रहा है, आपको दिख रहा है सम, यहाँ पे हमें फिर से मल्टीप्लीकेशन करने की जरूरत पड़ रही है. तो यहाँ पे जो मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो फिर से हमें इस तरह से मल्टीप्लीकेशन करना पड़ेगा. ओके 000 0800. ओके नेक्स्ट 600. ओके 68 था 48. ओके 6 1 6 एंड 4 10. ओके 00801. ओके व्हाट इज द आंसर? 1800 इज द आंसर. ओके तो ये हमारा 1800 इज द आंसर. बट दिस आंसर इज वेरी कॉम्प्लिकेटेड, तो इसको हमें थोड़ा सा टाइम लगा. ओके एंड ऑल्सो जो करेक्ट आंसर भी फाइंड करके देखते हैं, ये हमारा रीजनेबल आंसर है और एस्टिमेटेड आंसर है. ओके तो ये हमने राउंडिंग ऑफ करके निकाला, बट एक्चुअल निकाल दे. देखो यहाँ पे 182 एंड 63. ओके द करेक्ट आंसर निकाल दे. ओके 3 2 जा 6, 3 8 जा 24, कैरी 2, 3 1 जा 3 एंड 2 5. ओके नेक्स्ट 6 2 जा 12. ओके कैरी 1, 6 8 जा 48 एंड 1 49, कैरी 4, 6 1 जा 6 एंड 4 10. ओके 6 6 9 एंड 4 14, carry 1 1 1. What is the answer? So यहाँ पे क्या answer मिला है हमें? 11,466 is the answer. देखो यहाँ पे ठीक से calculation करके देखो, ये तो 3 2 6, 8 3 24, carry 1. Okay? So next 3 8 24 and 1 25. Okay, wait. Okay. Look here is the answer. क्या answer है हमारा? 11,466. तो ये multiplication आप भी कर सकते हैं. But our rounding off और estimated answer is 10,800. तो ये हमारा 10,800 है. And जो correct answer है वो कौन सा है? 11,466. So many difference in between the answer. तो इसके बीच में बहुत सारा difference आया. तो कैसे आया? Okay? तो यहाँ पे जो मैथमेटिकली रूल दिया है उन्होंने राउंडिंग ऑफ करने का रूल, तो वो रूल है, तो ध्यान से देखो. यहाँ पे मैंने आपको बता भी दिया है, व्हेन टू डिजिट नंबर. ओके व्हेन टू डिजिट नंबर वी हैव टू फाइंड द राउंडिंग ऑफ 10. ओके द हाईएस्ट प्लेस क्या है इसकी? ओके द वंस एंड टेंस. ओके द टेंस दैट मीन्स इस नंबर का हमें राउंडिंग ऑफ 10 ही फाइंड करना है. लुक हियर दिस नंबर, हियर इज द हाईएस्ट प्लेस. कौन सी? यहाँ पे वंस टेंस 100. ओके द हाईएस्ट प्लेस इज द 100. दैट मीन्स हमें इस नंबर का राउंडिंग ऑफ 100 निकालना है, बट हमने यहाँ पे राउंडिंग ऑफ 10 किया था. ओके इस वजह से हमारा इतना बड़ा डिफरेंस आया आंसर में. ओके वी हैव टू फाइंड द राउंडिंग ऑफ 100. तो देखो राउंडिंग ऑफ 100 फाइंड करके देखते हैं. यहाँ पे 182 के राउंडिंग ऑफ 100 क्या होगा? ओके तो 182 किसके बीच में आता है? 182 इज बिटवीन द 200 एंड 100. ओके सो नियरेस्ट कौन सा है? 200. सो द राउंडिंग ऑफ 100 इज 200. तो हमने यहां पे निकाला राउंडिंग ऑफ 100. ओके राउंडिंग ऑफ 100. अभी मल्टीप्लीकेशन करके देखो, अभी देखो आप जल्दी से कर पाएंगे. सिंपल देखो 63 का 60 मल्टीप्लाई बाय 200 कितना सिंपल आया. ओके 6 2 12. ओके 12,000 एंड 12,000 इज वेरी क्लोज टू द 11,466. अभी डिफरेंस बहुत कम हो गया हमारा. ओके दिस एस्टिमेटेड आंसर इज द बेटर. ओके दिस वे वी हैव टू फाइंड द आंसर. ओके जो हाईएस्ट प्लेस है उसका ही राउंडिंग ऑफ करना है. ओके लेट्स हम अनदर एग्जांपल लेके बताते हैं. ओके स्टूडेंट आई विल राइट हियर द टू एग्जांपल्स. तो यहाँ पे मैंने दो एग्जांपल्स राइट किया है. आई विल एस्टिमेट दिस टू एग्जांपल्स और एस्टिमेट द प्रोडक्ट ऑफ दिस नंबर. ओके हाउ टू एस्टिमेट. ओके तो आपको भी ये सीखना है. ओके हाउ टू एस्टिमेट. लुक हियर फर्स्ट नंबर इज हियर 81. ओके 81 का हाईएस्ट प्लेस क्या है यहाँ पे? ओके 10th प्लेस. दैट मीन्स वी हैव टू फाइंड द
nearest tense of 81. Okay, तो 81 के nearest tense कौन सा है? Okay, तो 81 is between the 80 and 90. Okay, तो 81 is nearest to the 80. So the nearest tense 80. Correct? तो हमने यहाँ पे find किया rounding of tail. इस example से आपको आसानी से पता चलने वाला, ध्यान से यहाँ पे ध्यान दो. Okay, 81 nearest tense 80. Okay, तो 479. Okay, the 479. Here we have to find nearest 10 or rounding of 10? No. Because look here highest place is the 100. Okay, here highest place is 100. So that time we have to find the rounding of 100. This time we have rounding of 100 hi find karna hai. Okay, rounding of 100. So 479 kaun se do 100 ke beech mein aata hai? To mere khayal se wo 500 and 400 ke beech mein aata hai. Okay, check last two digit is which 100 is closest to the last two digit. But the 79 किसके close में आता है? Which 100, previous 100 or next 100? Okay, the 79 is closest to the next 100. Because 50 से आगे number जाने पे वो next 100 के close में होगा. तो 479 is closest to the 500. Correct? Okay, the here we have to find the rounding of 100 or nearest 100. यहाँ पे हमने find किया rounding of 100. तो समझ में आया आपको? 3 डिजिट होगा तो हमें राउंडिंग ऑफ 100 फाइंड करना है, 2 डिजिट राउंडिंग ऑफ 10, 3 डिजिट का हम देख 4 डिजिट का हम देखने वाले. ओके, सो देन वी हैव डू द मल्टीप्लिकेशन. 81 की जगह 80 लिखना है एंड देन 479 की जगह 500. ओके, सो आंसर इज 8 5 30. ओके, पहले ये मल्टीप्लिकेशन करो, 8 5 30 एंड देन 3 जीरो बचे, सो राइट डाउन सिंपली द 30. Okay, the answer is 3000. Okay, 3000 is very nearest answer to this multiplication. This multiplication का जो answer आने वाला है, उसके nearest 30,000 होने वाला है. Okay, तो exactly मैं आपको एक example के साथ बताता हूँ. देखो, जैसे आप कोई किसी store में जाते, कुछ खरीदने के लिए जाते, तो आप क्या करते हैं? Suppose आपने कुछ चीजें खरीदी, एक चीज 500 रुपए की खरीदी, दूसरी चीज 500 से ज्यादा. जैसे आपका बिल हो गया, कितना बिल हो गया? 1032. Okay, your bill is 1032. तो आप दुकानदार को बोलते हैं कि आप राउंड ऑफ कर दो, उसके राउंड फिगर बना दो. तो दुकानदार आपके पास से सिर्फ 1000 रुपीज ही लेता है, ऊपर के 32 छोड़ देता है. ओके, दिस इज कॉल्ड एज द राउंडिंग फिगर. ओके, तो राउंडिंग फिगर बनाना है हमें यहाँ पे. ओके, द राउंडिंग ऑफ नंबर्स. ओके, यहाँ पे भी वैसा ही है. एग्जैक्टली करेक्ट आंसर नहीं फाइंड करना, वी हैव टू फाइंड द राउंडिंग ऑफ नंबर्स. ओके, द राउंडिंग आंसर. ओके, जैसे कि 1032 करेक्ट आंसर, बट 1000 ही लेता है वो शॉपकीपर. ओके, सो दिस इज द राउंडिंग ऑफ नंबर. ओके, द नेक्स्ट एग्जांपल लुक हियर. 37 मल्टीप्लाई बाय 1889. ओके, द फर्स्टली वी हैव टू फाइंड द नियरेस्ट टेंस ऑफ 37, बिकॉज हाईएस्ट प्लेस 10, नियरेस्ट टेंस 40. हियर हमने क्या फाइंड किया? राउंडिंग ऑफ 10. ओके, नेक्स्ट नंबर इज 1889. व्हाट वी हैव टू फाइंड हियर? तो हमें यहाँ पे क्या फाइंड करना है? हियर 4 डिजिट नंबर, 1, 10, 100, 1000. ओके, हियर इज द 1000 प्लेस, इज द हाईएस्ट प्लेस. ओके, ओके, द पॉलीनोमियल, हाईएस्ट पॉलीनोमियल इज हियर थाउजेंड्स. ओके, सो हियर वी हैव टू फाइंड द राउंडिंग ऑफ थाउजेंड्स. तो हमें यहाँ पे फाइंड करना है राउंडिंग ऑफ थाउजेंड्स. सो 1889 इज बिटवीन कौन से दो थाउजेंड्स के बीच में आता है? ओके, द फर्स्ट थाउजेंड 1000 एंड सेकेंड 2000, इन दोनों के बीच में आता है. विच थाउजेंड्स इज द नियरेस्ट और राउंडिंग ऑफ थाउजेंड्स? ओके, 889 किसके क्लोज में? सो द नेक्स्ट थाउजेंड के क्लोज में. सो राइट डाउन द नेक्स्ट थाउजेंड हियर. हियर वी फाइंड द नियरेस्ट और राउंडिंग ऑफ थाउजेंड. राउंडिंग ऑफ थाउजेंड. ओके, देन डू द मल्टीप्लीकेशन. सिंपली 37 की जगह लिखो 40 एंड 1889 की जगह लिखो 2000. सो सिंपली 4 2 8 राइट एज इट इज एंड जितने जीरो बचे उतने लिखो 1 2 3 4. सो द आंसर इज हियर 80,000. सो द एस्टिमेटेड प्रोडक्ट इज हियर 80,000. अंडरस्टैंड? तो कितना सिंपल ये एग्जांपल है. ओके, आई विल टेक वन मोर एग्जांपल एंड सम एग्जांपल फॉर योर होमवर्क. तो एक और मैं एग्जांपल लेने वाला हूँ और बाकी के एग्जांपल आपको होमवर्क के लिए देने वाला हूँ. ओके, लुक हियर,
will write here the next example. Okay, next example ये आपको solve करने देने वाला हूँ. And this example is for your homework. This five example is for your homework. Okay, you have to find the estimated product. Okay, look here. Simply, here is the four digit number. तो यहाँ पे four digit number दिया गया है. Okay, we have to find the nearest which number? Okay, look here. This number is the four digit number. This number also the four digit number. Okay, the first number write करते हैं यहाँ पे 3279. Okay, here we have to find which. Okay, first highest place कौन सी है? Highest place is here 1000. Okay, correct. That means we have to find the rounding of 1000. Okay, we have to find the rounding of 1000. So the rounding of 1000 कौन सा होगा? 3279 is between the which 2000. Okay, the next आता है 4000 and previous आता है 3000. Okay, कौन से 1000 के close में? Okay, 279 कौन से 1000 के close में होगा? Previous, because 500 के आगे जाने पर ही वो next 1000 के close होगा. So the 3000. Write down here 3000. क्या find किया हमने यहाँ पे? Rounding of 1000. Okay, here we found the rounding of 1000. Okay, double F. Okay, the next 6251. Okay, here also we have to find the nearest 1000. Okay, the nearest 1000 हमने यहाँ पे find करना है. 6000 किसके बीच में आता है? Okay, the 6000 and 7000. Okay, the which 1000 is nearest? Okay, 251 is closest to the previous 1000 because 500 के अंदर है ना. So the next 1000 is or closest 1000 is 6000. Correct? Here we also find the rounding of 1000. Then do the multiplication. Okay, the 3279 की जगह लिखो 3000 and multiply by 6251 की जगह लिखो 6000. Okay, then do the multiplication. Okay, what is the multiplication? 6 3 sa 18. 18. और कितने जीरो है? 1 2 3 4 5 6. Okay, 1 2 3 4 5 6. What is the answer? Look here. So many big answer here. 1 crore 18 lakh is the answer. Okay, this way we have to find the number. तो इतना ही रूल ध्यान में रखो कि जो हाईएस्ट प्लेस होगी उसका ही राउंडिंग ऑफ करना है. ओके, द 10 होगी तो राउंडिंग ऑफ 10, 100 होगी राउंडिंग ऑफ 100, 1000 होगी राउंडिंग ऑफ 1000. ओके, एंड देन डू द मल्टीप्लिकेशन. ओके, वेरी सिंपल टॉपिक इज दिस. ओके, द सॉल्व दिस ऑल द एग्जांपल्स. ओके, द गिवन एग्जांपल, ओके, 1 2 3 4 5 एग्जांपल्स फॉर योर होमवर्क. ओके, सॉल्व दिस एग्जांपल केयरफुली. जो हम उससे पहले एग्जांपल दिए थे उसमें थोड़ी सी मिस्टेक की थी आपने. ओके, करेक्ट आल्सो दिस एग्जांपल. ओके, सो स्टूडेंट, टुडे वी स्टॉप हियर. थैंक यू ऑल ऑफ यू. थैंक यू वेरी